अल्लाम वरहि वरक मैं हाफिज़ इसमाइल आपका मेज़बान और आप देख रहे हैं पब्लिक वाइस टी वी चलिए नाजरीन आज की एक अहम ख़बर की तरफ हम करते हैं चिंचोली में कल्लूर के एक दुकान में लगी आग से लाखों का हुआ नुकसान सामाई तालुका चिंचोली के कस्बे कल्लू में कदीर मेकानिक की शॉप में अचानक रात देर गए आग लगने का पेश आया जिसकी जद में सात गाड़ियां समेत गैरेज में मौजूद एयर कंप्रेशन के अलावा सारा सामान जलकर खाखसर हो गया ये गैरेज मन्ना खिली रोड पर कल्लू में वाक़ है मोहम्मद कदीर पाशा को रात करीब एक बजे फोन के जरिए इतला मिली की दुकान में आग लगी है इतला मिलने पर फौरन तमाम अफराद दौड़कर चले आए और फायर ब्रिगेड को कॉल किया फायर ब्रिगेड के पहुँचने तक पूरी दुकान जलकर खासतर हो गई मोहम्मद खदीर पाशा दुकान मालिक ने अपने आंखों में आंसू भर लाए और हुकूमत से मदद की गुहार लगाई दुकान मालिक मोहम्मद कदीर पाशा ने तमाम तफसीलात बताते हुए कहा के साथ पुरानी गाड़िया समेत तमाम ऑटो पार्ट्स का सामान जलकर राख बन गया ये कहते हुए उन्होंने अपने आँखों में आंसू भर लाए सामाईन आपको बता दूँ कि गरीब घराने से ताल्लुक रखने वाले अफरा अगर अपने माश को मस्तहकम करने के लिए एक कदम आगे बढ़ते हैं और उनके साथ ऐसा हादसा पेश आता है तो ये बड़े दुख की बात होगी ऐसे में हुकूमती नुमाइंदों को चाहिए कि उनकी मदद के लिए आगे आए आया ये आग क्या शॉर्ट सर्किट से लगी है या फिर किसी के साजिश का हिस्सा है इसका पता लगाने के लिए महकुमा पुलिस चिंचोली ने मामला दर्ज कर तहकीकात का आगाज किया आइए देखते है तबसी रिपोर्ट इस करो हमारा दुकान पूरा जल को बर्खास्त हो गया हम गरीब लोग हैं परेशान है कब जले दुकान रात के जल तीन बजे हम लोग आग को देखे जब कुछ भी मालूम नहीं है हमारे कितने गाड़िया वगैरह थे अंदर कुछ गाड़िया सात सात आठ गाड़िया थे सब और क्या सब दुनिया का सा। और क्या टायरा बोलो तो टूब पूरे पूरे हो पूरे बरखाट कौन चलाते चलाता काम वो करके ग्यारह बजे से ग्यारह बजे जाने के बाद तीन बजे फोन आया हमारा

होता <laughs> पुलिस कार्रवाई होगी मुश्किल से लगाया क्यों पड़ता थे ये सी पूरा लाशो है हम रोजी रोटी होती बंक के मुश्किल से लगाता मैं बहुत क्लिप पड़ के लगाता पूरा परेशान रशें हो गया लोग <laughs> सर कॉलोर ग्राम में तो हम खजिर पास से साबरी रावंद की दुकान आ इले मैकेनिक दुकान आ ಸುಮಾರು ಅವರ ಮಕ್ಕಳು ಭಾಳ ಒಂದು ಕಷ್ಟ ಬಂದ ಮೂರು ಜನ ಮಕ್ಕಳ ಕಷ್ಟದಿಂದ ಇವ್ರು ದುಖಾನ್ ಹಚ್ಚಿದ್ರು ಸಾ ಮೊಲದ ಸಾಬ್ರೂ ಪಾಪ ರಾತ್ರಿ ಗೊತ್ತಿದ್ದೇನೆ ಏನು ಕಾರಣ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಪೂರ ಸುಟ್ಟು ಏಳೆಂಟು ಗಾಡಿ ಅದಾವ ಒಳಗೆ ಇನ್ನು ಸಾಮಾನುಗಳು ಭಾಳಷ್ಟು ಸಾಮಾನು ಅದಾವ ಸುಮಾರು ನಷ್ಟ ಆಗ್ಯದಪ್ಪ ಅವರು ಭಾಳ ಗರೀಬ್ರು ಅದಾರ ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಸರ್ಕಾರ ವತಿಯಿಂದ ಅವರ ಒಂದು ಕುಟುಂಬಕ್ಕೆ ಧಾವಿಸಿ ಏನಾದರೂ ಸರ್ಕಾರದಿಂದ ಸಹಾಯಧನ ಮಾಡಿದ್ರಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ ಅವ್ರ ಜ ಅವರು ಒಂದು ಕುಟುಂಬ ಉಳಿತವ್ ಇಲ್ಲಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ ಪೂರಾ ಪೂರಷ್ಟು ಇನ್ವರ್ಸಿಟಿ ಕೊಟ್ಟು ಜಮೆಲೆ ಹಾಕಿಬಾರ್ದು ದುಃಲೆ ಹಾಕ್ಯಾರ ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಸರ್ಕಾರ ಇದ್ರ ಗಮನ ಹರಿಸಿ ಅಪರ್ ಒಂದು ಗರಿಬ ಕುಟುಂಬಕ್ಕೆ ಒಂದು ಸಾಧ್ಯ ಹಿಂದೆ ಹಿಂದಿರಬೇಕು ಅಂತೇಳಿ ನಾನು ಒಂದು ಮೈ ಮಧ್ಯಮುಖಿ ಸರ್ ಧನ್ಯವಾದಗಳು